Good afternoon, students. Today we'll start our chapter number 9, EVS. Okay, World of Animals. Now, how animals live, what they eat, these all things and types of animal, what are the useful of animals, these all we'll learn today. Okay. So, dear children, we have different types of animals around us. Like us, animals also need food and shelter. We must take care of animals and protect them. Okay. Now, in this crosswords are there. This you have to copy down on your test book. Okay. And this also question answer is there. This also you have to copy down in your test book. Now, types of animal. What are the types of animals? Animals are found all over the world. Animals live in different places. They live on land, in water and in air. So animals बहुत अलग अलग types के होते हैं. So बहुत सारे animals जो है वो कहाँ रहते हैं? Yes, land पे बहुत सारे animals, water के अंदर बहुत सारे animals, air में, air मतलब हवे में रहते हैं. So first we'll go through the land. So land animals, the animals that live on land are called land animals. Tigers, elephants, deer, bears, cows, buffalo, goats and giraffes are a few examples of land animals. Now water animals. Water animals live in water called water animals. Fish, octopus, starfish, whales, dolphins and seahorse are a few examples of water animals. Some animals live both on land and in water. Frogs, turtle, alligator, toads and crocodiles are a few examples of such animals. Birds. Animals that are covered with feathers and have two wings used to fly are called birds. They have two legs and most of them build nests to live. Sparrows, pigeon, crows, parrots and cuckoos are a few examples of birds. Insects. Animals that are small have six legs and a pair of feelers are called insect. जो भी insect मतलब क्या होता है, जिस भी छोटे छोटे जो है मच्छर, मुंगी, मक्खी, ये सब सबको six legs होते हैं और plus feelers भी होते हैं. Many of them have one or two pairs of wings to fly. Ants, mosquito, butterflies, house flies are a few example of insects. So your question is there. Name any five animals that live in water. इसका आंसर आई हैव गिवन ऑलरेडी. आई हैव रिटन योर पेज नंबर. मैंने उसमें पेज नंबर लिखा है 195 का. सो दैट यू हैव टू कॉपी डाउन इन योर नोटबुक. दिस थ्रू अ फॉल ऑल्सो यू हैव टू कॉपी डाउन इन योर नोटबुक. नाउ लेट अस सी व्हाट एनिमल ईट्स, व्हाट दे ईट, बिकॉज डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ एनिमल्स दे ईट डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स फूड. सो फर्स्ट प्लांट ईटर. प्लांट ईटर मीन्स हु एनिमल्स दे ईट प्लांट्स. So animals that eat green grapes, leaves, fruits and vegetables are called plant eater. Elephants, cow, rabbit, goat, zebra and horses are the few example of this. ये सारे animals क्या खाते हैं? सिर्फ fruits, vegetables, plant, grass, ये सारी चीज़ें खाते हैं. Flesh eaters means होते हैं कि animals क्या खाते हैं? Eat other animals, दूसरे animals को खाते हैं. इसके लिए उनका नाम flesh है. जैसे कि leopard, lion, tiger, fox, ये सब फ्यू एग्जाम्पल्स है. सम एनिमल्स लाइक बेयर एंड क्रोज ईट प्लांट एज वेल एज फ्लैश ऑफ एनिमल्स ऑल्सो. बहुत सारे एनिमल्स हैं तो दोनों चीज़ें खाते हैं, प्लांट भी खाते हैं और अदर एनिमल्स को भी खाते हैं उन लोग. अपार्ट फ्रॉम दिस देर आर फ्यू एग्जाम्पल एनिमल्स और इंसेक्ट्स हु सर्वाइव ऑन अदर काइंड डिफरेंट काइंड ऑफ फूड. इंसेक्ट लाइक हनी बीज एंड बटरफ्लाईज लाइक बर्ड एंड ह्यूमन बींग लाइक सक नेक्टर्स फ्रॉम फ्लावर्स.
नाउ अभी इसमें बहुत सारे एनिमल्स ऐसे हैं जो हनी भी देखो फूलों का रस चूसती है, ह्यूमिंग जो बर्ड है वो शू फ्लोर का जो है नेक का फ्लावर का ये चूसती है तो वो ज़िंदा रहती है, और हम तो हवा पानी में ज़िंदा रहते हैं। ओके नाउ बर्ड्स लाइक स्पैरो पिजन हैंज ईट ओनली ग्रेन्स, लिजर्ड फ्रॉग्स एंड स्पाइडर ईट इंसेक्ट्स एंड वर्म्स। नाउ जो बर्ड्स और स्पैरो पिजन है उन लोग क्या खा के रहते हैं, मुर्गी इन लोग सब लोग गेहूँ नहीं तो कच्चा चावल खा के रहते हैं, और पका हुआ भी रख दोगे तो खा लेंगे पर पता नहीं। लेडीज लिजार्ड एंड बर्ड्स में अपने तो दिखाई हूँ, जो लिजर्ड होती है ना, लिजर्ड्स क्या खाती है, इंसेक्ट्स, यस, जो परी परी कीड़े होते हैं ना वो सब वो खाती है। नाउ यर ऑल्सो वन क्वेश्चन, इज देयर राइट अ डिफरेंस बिटवीन अ प्लांट ईटर एंड अ फ्लैश ईटर विथ एन एग्जाम्पल ऑफ ईच। सो इसका आंसर मैं आपको शेयर कर दूंगी, दिस ट्रू ऑफ ऑल यू हैव टू राइट इट डाउन इन योर प्रीवियस नोटबुक। नाउ यूजफुल ऑफ एनिमल्स, हमको इससे क्या क्या यूज़ होता है, नाउ दिस लुक एट दिस पिक्चर, यू हैव टू जॉइन द डॉट्स एंड यू हैव टू कलर द पिक्चर वॉट इट इज़। ना अभी हमें देखो कौन सी चीज़ से क्या क्या मिलता है। एनिमल्स आर यूजफुल टू अस, वी गेट मेनी थिंग्स फ्रॉम देम, वी गेट मिल्क, काउज, बफेलोज एंड गोट्स, वी मेक बटर, चीज, कर्ड, घी फ्रॉम द मिल्क। अभी हमें देखो काऊ, बफेलो, गोट्स से क्या मिलता है, हमें घी, दूध मिलता है, दूध के अंदर से घी निकलता है, घी से बनता है बटर, चीज़, दही, ये सब चीज़ें बनती है। हमें हैन एच ई एन, हैन, शीप, गोट, फिश, ये सबसे हमें क्या मिलता है, एग भी मिलता है और हमें मीट भी मिलता है। वी गेट हनी फ्राम द बिहेव्स ऑफ हनी बीज, अपार्ट फ्राम हनी दिस बिहेव गिव्स अस वैक्स यूजिंग फॉर मेकिंग कैंडल्स एंड पॉलिश फॉर फर्नीचर। अभी देखो हमें हनी से क्या क्या चीज़ें मिलती है, हमें हनी तो मिलता ही है बट हनी के वैक्स से हमें, मतलब हनी के बिहेव से हमें क्या मिलता है, वैक्स, जिससे कैंडल बनता है, मोमबत्ती बनती है पॉलिश करने के लिए, चीज़ बनती है फर्नीचर के लिए, उससे लकड़ियाँ ख़राब नहीं होती है। शिप, शिप गिव्स अस वुल, वुल इज़ मेकिंग फॉर वुलन क्लोथ्स। हमें देखो ये शिप के जो बदन पे जो स्किन है ना उससे हमें ये ऊन मिलता है, ऊन मिलता है तो हम उससे क्या मंगाते हैं, हम उससे मंगाते हैं, बताओ, यस, वुलन क्लोथ्स मंगाते हैं, वुलन स्वेटर मंगाते हैं, जब हमें ठंडी लगती है ना, जब हमें ठंडी लगती है तो हम वो पहनते ना, वुलन वाले ऊन के कपड़े हम पहनते ना, वही है ये। और देखो वी गेट सिल्क फ्रॉम सिल्क वॉर्म, सिल्क इज़ यूज फॉर मेकिंग सिल्क क्लोथ्स लाइक सिल्क साड़ी एंड ड्रेसेस। अब ये जो वॉर्म दिख रहा है इसके अंदर से हमें ऐसे सिल्क मिलता है तो इससे हम सिल्क की साड़ी बनाते, सिल्क का ड्रेस बनाते, ये सब चीज़ें हम बनाते। एनिमल्स हमारे लिए बहुत यूज़फुल है मरने के बाद भी, क्योंकि उसकी जो चमड़ी होती है वो हमें लेदर के काम आती है, लेदर से हमें बनता है शूज़, बैग, बेल्ट, जैकेट, ये सारी चीज़ें, इसलिए कभी एनिमल्स को हमें मारना नहीं चाहिए। अगर हम लेदर का चीज़ें यूज़ कर रहे तो इसका मतलब हम एनिमल्स को मार रहे हैं। लेदर का बैग, लेदर का बेल्ट, सम एनिमल्स कैरी लोड, फॉर एग्जाम्पल एलिफेंट, ऑक्सन, हॉर्स, डोंकी यूज कैरिंग हैवी लोड्स, हॉर्स, ऑक्सन अटैच टू कालपुट। ओके अभी देखो यहाँ पे गाय बैल हमारे क्या काम आती है, खेती बाड़ी करने के लिए, हॉर्स हमारी बैलगाड़ी के लिए काम आता है, बुलक कार्ट, और हॉर्स के लिए हॉर्स राइड, हॉर्स कार्ट होता है जिसपे हॉर्स की गाड़ी पर रहती है, हॉर्स चलता है आगे, हम पीछे बैठे रहते हैं, तो हमें ये जो सामान इधर से उधर करने के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। देखो एलिफेंट क्या क्या लेके आ सकता है, इतनी बड़ी बड़ी लकड़ियाँ लेके आ सकता है, और ये जो डोंकी है ये सामान अपने इस पर उठा के लेके चल सकता है, तो हमें थोड़ी सी यूज़फुल हो जाएगी उससे। नाउ अ पेयर ऑफ ऑक्सन प्लोइंग अ फील्ड, हॉर्स पुलिंग अ कार्ट। अभी देखो ये ऐसे घोड़ा गाड़ी बन गया और यहाँ पे खेती बाड़ी हो रही है ना, तो यही है वर्ल्ड ऑफ एनिमल्स। सो यर आर सम नोट्स, आप लोग के नोट्स हैं, ये कंप्लीट हो जाएंगे ना, मैं आप लोगों को पिक्चर सेंड कर देती हूँ, वीडियो सेंड कर देती हूँ, प्लीज़ वीडियो देखो और आपको समझेगा, फिर आप पिक्चर्स भी देखो। ओके बाय।